हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मिश्रा कोचिंग क्लासेस। आज हम देखेंगे गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र सीईटी सेल ऑल अपडेट्स, डेट्स ऑफ रजिस्ट्रेशन प्रोसेस, आंसर की, कैप राउंड प्रोसेस, ऑल अपडेट्स जो कि सीईटी सेल द्वारा दिए गए। कल 24 जून 2024 एमएसटी सीईटी द्वारा एक नोटिस आया था जिसमें उन्होंने कहा है एमएसटी सीईटी एग्जामिनेशन वाज कंडक्टेड। एमएसटी सीईटी जो एग्जामिनेशन हुआ था 22 अप्रैल से लेकर 16 मई तक 2024 में, उसमें दो ग्रुप थे, पीसीबी एंड पीसीएम। पीसीबी का एग्जामिनेशन 22 अप्रैल 2024 30 अप्रैल 2024 तक हुआ था। पीसीएम ग्रुप का एग्जामिनेशन 2 मई से शुरू हुआ था, 16 मई को लास्ट था। ठीक है। दिस एग्जामिनेशन वाज कंडक्टेड एट 159 एग्जामिनेशन सेंटर। 159 सिटी में ये एग्जामिनेशन सेंटर्स थे। 143 एग्जामिनेशन सेंटर्स वर विद इन महाराष्ट्र। 144 सेंटर जो थे वो महाराष्ट्र में थे। 16 एग्जामिनेशन सेंटर आउट ऑफ महाराष्ट्र में थे। ठीक है। पीसीएम ग्रुप था, पीसीबी ग्रुप था। पीसीएम ग्रुप में 4,10,337 कैंडिडेट ने रजिस्ट्रेशन किया था। उसमें से अपीयर्ड हुए थे 3,79,800 स्टूडेंट। ठीक है। 92.55% ये डेटा था। ठीक है। पीसीबी का डेटा ऐसा था 3,14,675 पीपल्स आर रजिस्टर्ड। उसमें से अपीयर्ड कैंडिडेट जो एग्जामिनेशन देने आए थे वो थे 2,95,577। ओके, 93.93% ये डेटा था। टोटल स्टूडेंट थे 7,25,052। पिछले साल से ये डेटा हाई गया है। पिछले साल के मुताबिक इस बार स्टूडेंट ज्यादा थे। ठीक है। और अपीयर्ड कैंडिडेट थे 6,75,377। In this examination, total 37 candidates from PCM group and PCB group have scored 100 percentile। ये आपको मैं ये जो है इनका नोटिस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, चेक करना। इसमें 100 परसेंटाइल वाले स्टूडेंट्स के नेम दिए है सीटी सेल द्वारा। तो ये एक न्यूज कल आई थी। मैं आपको आज सारी न्यूज डिस्कस करूंगा, कौन से अपडेट्स है दिस वीक, क्या आगे होने वाला है, कैसी क्या प्रोसीजर होने वाली है, कैप राउंड कैसे चलने वाले है, ये आपको मैं इस व्हिडिओ में बताऊंगा। एमएसटी सीईटीच्या विद्यार्थ्यांना उत्तर तालिका पाहण्याची संधी, मतलब आपको 27 जून से 28 जून को 27 जून और 28 जून को आपको आंसर की देखने मिलेंगी सीटी सेल द्वारा। आंसर की सीटी सेल द्वारा आपको आंसर की चेक करने मिलेंगी। अब आंसर की आपको कैसे करना है? आंसर की को चेक करते वक्त आपको ये ध्यान रखना है कि उसे फर्स्ट आपको डाउनलोड कर लेना होगा, क्योंकि कैसा होता है कि वेबसाइट क्रैश होने के कारण आपकी आंसर शीट गायब हो सकती है। इसका ध्यान देना है आपको। ठीक है। तो सबसे पहले ओपन करने के बाद आपको आंसर की को डाउनलोड कर लेना चाहिए। ठीक है। आंसर की डाउनलोड करने के बाद क्या करना है? आंसर की डाउनलोड करने के बाद आपके पास अगर प्रीवियस आंसर की आपने डाउनलोड कर रखी हो तो उससे क्रॉस चेक करना है। ठीक है। उसमें आपको इधर राइट आंसर दिखेंगे और आपके आंसर इधर दिखेंगे, दोनों के क्वेश्चन कोड रहते हैं, आंसर कोड रहते हैं। ठीक है। उससे आपको क्रॉस चेक वेरीफाई करना होगा। ये सीईटी सेल इसलिए कर रहे हैं कि कुछ बच्चों के आंसर जो स्कोर आ रहा था 150 आ रहा था और उनके परसेंटाइल 35 50 ऐसे परसेंटाइल आ रहे थे। ये ट्रांसपेरेंसी को क्लियर करने के लिए उन्होंने ये आंसर की रिलीज किया है, तो सारे बच्चे अपना स्कोर चेक कर सकते हैं। ठीक है। तो स्कोर आपको चेक करना है और आपका टोटल स्कोर और प्रीवियस स्कोर को मैच करना है, क्या वो सही है। अगर आपका स्कोर में कुछ बाय डिफॉल्ट अगर कुछ चेंजेस आते हैं तो अपन उसको रीच करेंगे सीईटी सेल में। ठीक है। तो ये अपडेट था, सेकंड अपडेट। अब थर्ड अपडेट अपना मैं आपको ये बताऊंगा कि कैप राउंड के लिए आपको रिक्वायरमेंट डॉक्यूमेंट्स क्या क्या है। कैप राउंड के लिए आपको एमएसटी सीईटी की जो मार्कशीट आई है, जो रिजल्ट डिक्लेयर्ड हुआ था 16 जून को, वो लगेंगी। जेई अगर एग्जामिनेशन आपने अपीयर किया है तो जेई एग्जामिनेशन की मार्कशीट, एसएससी की मार्कशीट 10th की, एचएससी की मार्कशीट 12th की। ठीक है। एलसी आपका लिविंग सर्टिफिकेट लगेगा, कास्ट सर्टिफिकेट लगेगा, कास्ट वैलिडिटी सर्टिफिकेट। आप ये जो चीजें हैं ये रिस्पेक्टिव ईबीसी ओपन आपके रिस्पेक्टिव कास्ट के हिसाब से लगेगा। ईडब्ल्यूएस कास्ट है आपकी, ओबीसी है, एसबीसी है, एससी एसटी है, तो उस मुताबिक आप देख लीजिए इस चार्ट को। ये मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक दे दूंगा, पीडीएफ की लिंक, मेरे वेबसाइट की लिंक आपको मिल जाएंगी। नॉन क्रिमिनियर सर्टिफिकेट लगेगा आपको, तहसीलदार प्रमाणित
उत्पन्न दाखला यानी आपका इनकम सर्टिफिकेट ये लगेगा। उसके बाद मैं जनरल डॉक्यूमेंट बता रहा हूँ आपको जो सभी को लग सकते हैं। डोमिसाइल सर्टिफिकेट लगेगा, नेशनलिटी सर्टिफिकेट लगेगा, आधार कार्ड लगेगा, दो आपकी पासपोर्ट साइज स्कूल यूनिफॉर्म में फोटो होंगी तो भी चलेगा। और उसके बाद आपको पासबुक, बैंक की पासबुक लगेगी, गैप सर्टिफिकेट, इफ आप ड्रॉपर स्टूडेंट है तो आपको गैप सर्टिफिकेट लगेगा, ठीक है, ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट, ठीक है। ये सारे आपको नीडेड डॉक्यूमेंट होंगे। ये आप एक काम करिए कि 1 जुलाई के पहले ये सारे डॉक्यूमेंट रेडी करके रख लीजिए, क्योंकि सीईटी सेल के हिसाब से अभी जो प्रोसेस होने वाली है उसके मुताबिक एक्सपेक्टेड डेट है कि 1 जुलाई से लेकर 10 जुलाई तक आपके रजिस्ट्रेशन चलेंगे। उसके बाद आपके कैप राउंड स्टार्ट होंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट न्यूज क्या है? नेक्स्ट न्यूज है कि ये होम यूनिवर्सिटी है। आपको कैप राउंड में आपको होम यूनिवर्सिटी का फायदा मिलता है। अगर आप रिस्पेक्टिव डिस्ट्रिक्ट और आपकी ये होम यूनिवर्सिटी है तो आपको उस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने पर आपकी सीट क्या रहती है? रिजर्व रहती है। सीट क्या रहती है? रिजर्व। रिजर्व आती है आपकी, कुछ परसेंटेज होता है, इसकी मैं डिटेल्स आपको आगे वीडियो में दूंगा। तो आपकी रिस्पेक्टिव यूनिवर्सिटी के हिसाब से आप अपने डिस्ट्रिक्ट को चेक कर लेना एक बार, आप कौन से डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं। हिंगोली, मुंबई सिटी, मुंबई, सरबदन, धुले, जलगांव, अहमदनगर, कोल्हापुर, इसकी रिस्पेक्टिव ये यूनिवर्सिटी है। सावित्रीबाई फुले यूनिवर्सिटी पुणे, इसके लिए जो डिस्ट्रिक्ट अलॉटेड है वो अहमदनगर, नासिक, पुणे, ये सब है। आपको और भी डिटेल्स आगे आते रहेंगी, सारे कॉलेजेस के बारे में अपडेट, ऑल अपडेट्स ऑफ कॉलेजेस, आपको कॉलेजेस कैसे सिलेक्ट करना है, उसमें फॉर्म फिलिंग कैसे करना है, एफसी सेंटर पे क्या होगा आपका, सब आपको आगे नेक्स्ट वीडियो में। आप मिश्रा कोचिंग क्लासेस इस चैनल को फॉलो कर लिए तो आपको सारे नोटिफिकेशन को क्लिक कर लेना, मिश्रा कोचिंग क्लासेस। आपको मैं चैनल की लिंक भी डाल दूंगा नीचे में, वेबसाइट की लिंक मेरे, जिसमें आपको डिटेल्स, फॉर्म कैसे फिल करते हैं सब कुछ उसमें आपको पीडीएफ फॉर्म में मिल जाएगा। क्या क्या प्रोसीजर होने वाली है सबकी डिटेल्स आपको मिल जाएंगी मिश्रा कोचिंग क्लासेस, ठीक है। सब्सक्राइब करके रखिए। और आपको अभी नेक्स्ट वीडियो जो आने वाला है वो नेक्स्ट वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, हाउ टू प्रिपेयर प्रेफरेंस लिस्ट, कॉलेज की लिस्ट कैसे बनाना। ये बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है आपके एडमिशन प्रोसेस में, ठीक है। कॉलेज लिस्ट कैसे बनाना है ये आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। सारी यूनिवर्सिटीज का, पुणे यूनिवर्सिटी, मुंबई यूनिवर्सिटी, नासिक, नागपुर और बाकी यूनिवर्सिटी जो भी है, सबकी कॉलेज लिस्ट, प्रेफरेंस ऑर्डर कैसा रखना है, कौन सा कॉलेज आपके परसेंटाइल मार्क्स के हिसाब से कैसा आपको कॉलेज लिस्ट को प्रिपेयर करना है, उसका मैं सारा डिटेल्स आपको नेक्स्ट वीडियो में दूंगा। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकन को क्लिक करके रखिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, कीप वॉचिंग। अभी इस खाली समय का फायदा ले सकते हैं, आप कोडिंग सीख सकते हैं। अभी हमें नेक्स्ट साल अपने को ये ईयर, नेक्स्ट ईयर अपने को अपना फ्यूचर अगर कोडिंग में, बीटेक कंप्यूटर साइंस में बिल्ड करना है तो आप कोडिंग कर सकते हैं। कोडिंग के लिए बेस्ट चैनल है कोड क्राफ्ट विद लकी, इसे फॉलो कर सकते हैं आप, सब्सक्राइब करके रखना। थैंक्स।